जी हेलो डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद है बेटा आप सब ठीक ठाक होंगे। बेटा जैसे कि देखें, हमने फिजिक्स की न्यू बुक के न्यूमेरिकल स्टार्ट किए हुए थे। चैप्टर नंबर 13 आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। बेटा देखिएगा, चैप्टर नंबर 13 का पहला न्यूमेरिकल आपके सामने लिखा हुआ है। स्टेटमेंट की तरफ चलते हैं बेटा। बेटा देखिएगा क्या लिखा हुआ है कि एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर, एक खास टेम्परेचर के ऊपर क्या होगा, द स्पीड ऑफ साउंड इन एयर कितनी है बेटा, 333 मीटर पर सेकेंड है। कह रहा है कि इफ द वेवलेंथ, अब बेटा वेवलेंथ को हम लोग किससे जाहिर करते हैं और स्पीड को किससे जाहिर करते हैं, तो बेटा स्पीड को हम लोग v से जाहिर करेंगे, वेवलेंथ को हम लोग किससे जाहिर करेंगे, लैम्डा से। तो बेटा स्पीड का यूनिट तो मीटर पर सेकंड बिल्कुल ठीक है, वेवलेंथ का यूनिट, वेवलेंथ ऑफ द साउंड वेव इज 3 सेंटीमीटर। वेवलेंथ बेटा नाम से जाहिर हो रहा है, लेंथ मीटर में होनी चाहिए, सेंटीमीटर में चेंज करेंगे हम इसे बाद में। कैलकुलेट द फ्रीक्वेंसी, हमने फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करनी है ऑफ द साउंड वेव्स। ठीक है बेटा, अब क्या करेंगे, इज दिस फ्रीक्वेंसी इज ऑडिएबल रेंज ऑफ द ह्यूमन एयर। कहता है क्या इंसानी कान में ये आवाज सुनाई दी जा सकती है। ठीक है, तो अब देखते हैं बेटा क्या उसकी रेंज है। तो अब हमें पता है कि हमारे जो ह्यूमन एयर जो है वो कान जो सुनते हैं फ्रीक्वेंसी वो कहां से कहां तक होती है, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के दरमियान में। तो बेटा अगर उसके दरमियान में ये आंसर हुआ तो हम लिखेंगे यस ऑडिएबल फ्रीक्वेंसी है बेटा ये। तो चलते हैं सोल्यूशन की तरफ। देखिएगा बेटा सोल्यूशन में क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे गिवन डेटा। गिवन डेटा हमारे पास क्या है, अब बेटा देखेंगे गिवन डेटा। सबसे पहले बेटा मैंने आपको कहा था स्पीड ऑफ साउंड जो है वो हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे। मैं ये इंग्लिश लिख रहा हूं इसके साथ ही ताकि आपके लिए सॉल्व करने में आसानी हो। v जो है वो हमारे पास कितना है, 333 मीटर पर सेकंड है। आगे बेटा क्या कह रहा है, वेव लेंथ ऑफ द साउंड, तो वेव लेंथ। ठीक है, तो बेटा हम लोग वेव लेंथ को किससे प्रेजेंट करेंगे, लैम्डा से, जो कि हमारे पास है 3 सेंटीमीटर। मैंने कहा था बेटा ये किसमें होनी चाहिए, मीटर में। तो बेटा क्या करेंगे, 1 सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए डिवाइड बाय 100, तो 0.03 मीटर। नेक्स्ट क्या कह रहा है बेटा, कैलकुलेट द फ्रीक्वेंसी, हमने फाइंड क्या करना है बेटा, इसमें जो हमने फाइंड करना है वो हमारी है फ्रीक्वेंसी। तो हम यहां पर क्या लिख लेंगे फाइंडिंग में बेटा, हम लोग फ्रीक्वेंसी। ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी के लिए बेटा फार्मूला f, हम स्मॉल f यूज करेंगे, तो वो हमने यहां पर ये मेंशन कर दिया। अब बेटा हमने करना क्या है, अब सॉल्व करने के लिए हम फार्मूला लगाते हैं। हमारे पास फार्मूला क्या है देखते हैं बेटा, हमारे पास फार्मूला इसका क्या है, तो फार्मूला हमने पढ़ा हुआ है v इज इक्वल टू एफ लैम्डा, v इज इक्वल टू एफ लैम्डा। अब बेटा इसी के अंदर हम लोग वैल्यू पुट करके देखते हैं कि क्या होगा। तो देखिएगा हम सबसे पहले इसमें लिखते हैं पुटिंग द वैल्यूज। तो बेटा हमने लिख लिया पुटिंग द वैल्यूज। तो इसमें बेटा क्या वैल्यूज होंगी, देखिएगा v हमने v की जगह पे लिखना है 333 मीटर पर सेकंड, और फ्रीक्वेंसी हमने वैसे ही लिखनी है। और लैम्डा क्या है हमारे पास बेटा, लैम्डा हमारे पास है 0.03 मीटर। तो अब बेटा क्या करेंगे हम लोग, इसको फ्रीक्वेंसी फाइंड करने के लिए ये मल्टीप्लाई इधर आके क्या हो जाएगा, बोलिएगा सारे, डिवाइड हो जाएगा। शाबाश बच्चों। तो अब हम इसे क्या करेंगे, 0.03 मीटर ये फ्रीक्वेंसी के बराबर हो गया। अब बेटा हम जब इसको डिवाइड करेंगे तो देखिए हमारे पास क्या आंसर आता है डिवाइड करने से। जब हम इसे डिवाइड करेंगे बेटा तो आंसर होगा 333 डिवाइड बाय 0.03, तो आंसर आया बेटा हमारे पास इसका 11,100। तो अब बेटा देखें ये हमारे पास इसका आंसर आ गया। तो अब हमने यहां पर बेटा एक चीज देखनी, अब यहां पर देखिए मीटर मीटर से कैंसिल, और बेटा हमारे पास क्या रह गया, पर सेकंड। अगर आपको याद हो हमने स्टार्ट में पढ़ा था कि फ्रीक्वेंसी जो है बेटा वो किसके बराबर होती है, हर्ट्ज के बराबर होती है। तो ए 1 हर्ट्ज किसके बराबर होता है, वो बेटा हमारे पास, तो हम यहाँ पे लिखेंगे हर्ट्ज किसके बराबर होता है, पर सेकंड के बराबर होता है। तो लास्ट में बेटा हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, फ्रीक्वेंसी जो है वो हमारे पास क्या आ गई, 1110 हर्ट्ज। अब बेटा एक चीज तो हमने ये फाइंड कर ली, दूसरा उसने हमें पूछा था कि क्या ये ऑडियोबल फ्रीक्वेंसी रेंज है। तो बेटा हमारे पास जो रेंज है वो क्या होती है, वो हमारे पास जो रेंज है बेटा सुनने की वो 20 हर्ट्ज से लेकर हमारे पास 20,000 हर्ट्ज होती है। ये बेटा ह्यूमन ईयर की रेंज है। तो अब देखें क्या हमारा आंसर इसके दरमियान में है, यस सर 11,100। तो बेटा हम लास्ट पे इसमें क्या लिखेंगे कि ये क्या है, ऑडियोएबल है या नहीं है। तो हम लिखेंगे यस ये क्या है, ऑडियोएबल रेंज है। तो हम यहां पे लिख लेंगे यस ऑडियोएबल रेंज किसके लिए, ऑफ द ह्यूमन ईयर। तो अब बेटा रिजल्ट में हम क्या लिखेंगे लास्ट पे, तो हम यहां पे बेटा इसका रिजल्ट लिख लेते हैं कि हमारे पास रिजल्ट क्या आया है। तो रिजल्ट के लिए हम लोग बेटा हेडिंग देंगे रिजल्ट की।
तो हमारे पास सबसे पहले जो रिजल्ट आया था बेटा वो क्या आया, हमने कहा कि इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो हमारे पास कितनी है 11,100 हर्ट्ज, और बेटा हमने कहा था कि ये क्या है, यस इट इज ऑडियोएबल फ्रीक्वेंसी रेंज, किसके लिए बेटा, रेंज ऑफ ह्यूमन ईयर। तो ले बेटा इसका हमारे पास जो है वो आंसर। अब बेटा देखिए जैसे कि अभी हमने पहला जो चैप्टर इससे पहले किया था वो हमने किया था जो वेव्स वाला, तो बेटा उसका भी लिंक इंशाल्लाह ताला हम इसके लेक्चर्स के एंड पे जरूर डिस्क्रिप्शन में देंगे। अगर आपने इस लेक्चर के बाद उसको भी सुनना होगा तो उसके भी बेटा आप लोग जो है वो लेक्चर को सुन सकते हैं। तो बेटा ये हमारा पहला न्यूमेरिकल कंप्लीट हुआ है, तो अब बेटा हम नेक्स्ट न्यूमेरिकल इंशाल्लाह अभी स्टार्ट करते हैं। ये बेटा न्यूमेरिकल 13.2 और 13.3 जो है उसको सॉल्व करने जाते हैं। अभी बेटा सॉल्यूशन की तरफ चलते हैं। स्टेटमेंट आपके सामने लिखी हुई है, क्या लिखा हुआ है बेटा, अ क्लॉक स्विंग्स 48 टाइम्स इन 1 मिनट। अब बेटा कह रहे हैं कि जो घड़ी जो है उसमें आपने जो उसके अंदर देखा है जो सुइयां लगी होती हैं या घड़ी के जो पेंडुलम की आवाज होती है, कहता वो जो है 48 टाइम्स इन 1 मिनट जो है अगर वो कर रही है, यानी कि ये हमारे पास नंबर ऑफ साइकिल्स उसके हो गए और ये टाइम हमारे पास हो गया। कैलकुलेट द फ्रीक्वेंसी, हमने क्या फाइंड करनी है बेटा, फ्रीक्वेंसी उसकी फाइंड करनी है, और पीरियड, पीरियड का मतलब क्या होता है, टाइम पीरियड, और हमने इसका टाइम पीरियड फाइंड करना है। तो बेटा देखिएगा सबसे पहले हमारे पास गिवन डेटा जो है वो हमारे पास क्या लिखा हुआ है। गिवन डेटा में सबसे पहले बेटा हमने क्या लिखना है कि हमारे पास नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस क्या है, एन हमारे पास कितना है बेटा 48 टाइम्स है, कितना है 48 टाइम्स, और टाइम हमारे पास कितना है वो है हमारे पास 1 मिनट। अब बेटा मिनट का आपको पता है सेकंड में जब कन्वर्ट करेंगे तो आंसर क्या हो जाएगा 60 सेकंड हो जाएगा। अब कह रहे बेटा आपने फाइंड क्या करना है, फाइंड की तरफ अगर हम जाएं तो हमें फाइंड करने के लिए क्या क्या डेटा चाहिए बेटा, सबसे पहले हमें चाहिए फ्रीक्वेंसी और फिर पीरियड, पीरियड का मतलब होता है बेटा टाइम पीरियड। तो हमने यहाँ पे फ्रीक्वेंसी फाइंड करनी है और हमने यहाँ पे टाइम पीरियड, जो टाइम पीरियड का टी है बेटा वो किसमें लिखते होते हैं, कैपिटल में लिखते होते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। अब फार्मूला क्या है हमारे पास, फार्मूला है बेटा हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। अब बेटा देखिएगा कि फ्रीक्वेंसी का फार्मूला हमारे पास v इज इक्वल टू एफ लैम्डा होता है सर, ना यहाँ पर v दिया हुआ है ना हमें लैम्डा दिया हुआ है। फिर फ्रीक्वेंसी का क्या करेंगे बेटा, फ्रीक्वेंसी जो है वो हमारे पास क्या होगा, जो नंबर ऑफ n है, n को अगर हम लोग क्या करेंगे t पे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आंसर आ जाएगा, फ्रीक्वेंसी का आंसर आ जाएगा कि एक सेकंड में कितनी जो है नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन जो है हम कर रहे हैं। तो अब बेटा देखिएगा हम उसके लिए क्या लिखेंगे फार्मूला, f इज इक्वल टू, फार्मूला हम बेटा लिखेंगे f इज इक्वल टू n ओवर t। तो आप बेटा देखें पुटिंग द वैल्यूज, आप यहाँ पे लिख लें पुटिंग द वैल्यूज। तो बेटा हम यहाँ पे वैल्यू पुट करने जाएंगे, पुटिंग द वैल्यूज, क्या वैल्यूज है बेटा हमारे पास, फ्रीक्वेंसी ऐसे ही रहेगी। अब n हमारे पास कितना है, वो है हमारे पास बेटा 48 टाइम्स, और t हमारे पास कितना है 60। तो बेटा अब हम इसको डिवाइड करके देखते हैं कि हमारे पास आंसर क्या आ रहा है। तो बेटा हम इसे डिवाइड करेंगे 48 डिवाइड बाय 60 तो आंसर आया 0.8। तो बेटा हमारे पास जो फ्रीक्वेंसी आ रही है वो क्या आ रही है, फ्रीक्वेंसी हमारे पास आई है 0.8। तो हम लिखेंगे फ्रीक्वेंसी जो है वो 0.8 हर्ट्ज जो है वो हमारे पास। अब सर हर्ट्ज कैसे हुई, क्योंकि टाइम का यूनिट बेटा हमारे पास क्या होता है, यहाँ पे हम उसे लिख सकते हैं सेकंड, और जब बेटा सेकंड ऊपर आएगा तो क्या हो जाएगा सेकंड इनवर्स, जब पर सेकंड हो जाएगा तो हमने कहा था कि वो किसके बराबर होती है, हर्ट्ज के बराबर। तो मैंने बेटा डायरेक्ट यहाँ पे इसका ये आंसर मेंशन कर दिया। अब बेटा हमने टाइम पीरियड फाइंड करना है, तो टाइम पीरियड का हमारे पास फार्मूला क्या है, आप लोगों ने याद रखा होगा बेटा, जल्दी से बताइएगा। रेसिप्रोकल ऑफ फ्रीक्वेंसी है, क्या है बेटा रेसिप्रोकल ऑफ फ्रीक्वेंसी। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, टाइम पीरियड किसके बराबर हो जाएगा 1 ओवर f हो जाएगा। तो अब बेटा देखिएगा हम यहाँ पर वैल्यू को पुट करेंगे तो क्या आंसर आएगा, हम यहाँ पे लिखते हैं पुटिंग द वैल्यूज। तो अब बेटा देखिए वैल्यू पुट करने जा रहे हैं तो हमारे पास क्या होगा, टाइम पीरियड वैसे ही है 1 और फ्रीक्वेंसी हमारे पास है 0.8। हर्ट्ज किसके बराबर होता है बेटा, पर सेकंड के बराबर होता है, मैंने लिख लिया यहाँ पे इसीलिए। अब हम इसे डिवाइड करेंगे बेटा, हमारे पास क्या आंसर आएगा, 1 डिवाइड बाय 0.8 करेंगे तो 1.25 जो है वो हमारे पास इसका आंसर आया। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे बेटा, टाइम जो है 1.25। अब बेटा अगर आप गौर करें पर सेकंड जो है वो डिवाइड में है, माइनस में, ऊपर आगे क्या हो जाएगा प्लस में, तो हमारे पास टाइम पीरियड भी जो है वो क्या आ गया, तो ये ले बेटा। अब हम रिजल्ट में क्या लिखेंगे, हमारे पास रिजल्ट दोनों के आगे हैं, वो एक है हमारे पास फ्रीक्वेंसी जो कि हमारे पास है 0.8 हर्ट्ज, और बेटा दूसरा हमारे पास क्या है, दूसरा हमारे पास है टाइम पीरियड जो कि हमारे पास है 1.25 सेकेंड। ले बेटा ये हमारा इसका आंसर आ गया।
अब बेटा चलते हैं न्यूमेरिकल 3.3 की तरफ। तो हमारे पास क्या कह रहा है, स्टेटमेंट हमारे सामने लिखी है बेटा, कहता है कार हॉर्न है emits a sound with the wavelength of 0.5 मीटर। अब बेटा वेवलेंथ लैम्डा उसने हमें दे दिया, वो भी मीटर में दे दिया। इफ द स्पीड ऑफ साउंड इन एयर इज 340 मीटर पर सेकंड, यानी v हमारे पास अब क्या हो जाएगा, 340 मीटर पर सेकंड हो जाएगा। कैलकुलेट क्या करनी है, फ्रीक्वेंसी ऑफ द साउंड प्रोड्यूस्ड बाय द कार हॉर्न्स। तो बेटा फ्रीक्वेंसी फाइंड करनी है। तो चलते हैं बेटा इसके सॉल्यूशन की तरफ। हम लिखते हैं सबसे पहले गिवन डेटा। गिवन डेटा में बेटा हमें क्या क्या दिया हुआ है उसने, गिवन डेटा में उसने हमें बेटा सबसे पहले दिया है वेवलेंथ, जिसे हम कहेंगे लैम्डा, जो कि हमारे पास है 0.5 मीटर। और दूसरा बेटा हमें क्या दिया हुआ है, स्पीड, जो कि हमारे पास है 340 मीटर पर सेकंड। और फाइंड क्या करना है बेटा, हमने फाइंड करनी है सर फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी बेटा ऑलरेडी हमारे पास फाइंड करने के लिए फार्मूला हमें पता है, उसका क्या फार्मूला होता है, जल्दी से बताइएगा बेटा क्या फार्मूला होता है। शाबाश, जल्दी से रिकॉल करें। V इज इक्वल टू एफ लैम्डा। वेरी गुड बच्चों। अब देखिए हम यहाँ पर फार्मूला पुट करेंगे, V इज इक्वल टू एफ लैम्डा। अब सर आप ये भी पूछ सकते हैं बेटा कि देखिए हमने अब यहाँ पर V इज इक्वल टू एफ लैम्डा यूज कर रहे हैं, सर हमने यहाँ पर यूज नहीं किया, मैंने पहले बताया V इज इक्वल टू अगर वेलोसिटी और वेवलेंथ दी हो तो फिर हम ये यूज करेंगे, अगर वो नहीं दिया तो बेटा नंबर ऑफ आपने टाइम्स चेक कर लेना है और टाइम देख लेना है कि क्या है हमारे पास। तो हम इस तरीके से भी फ्रीक्वेंसी को हम फाइंड कर सकते हैं। और अगर टाइम पीरियड दिया हो तो हम उससे भी फाइंड कर सकते हैं, फ्रीक्वेंसी बेटा इधर और टाइम पीरियड इधर। तो इसका मतलब है कि ये तीन तरीके से हम फ्रीक्वेंसी फाइंड कर सकते हैं, माइंड में रखिएगा। तो यहाँ पे बेटा क्या करेंगे, पुटिंग द वैल्यूज। तो बेटा हम यहाँ पर वैल्यूज पुट करने लगे हैं। अब देखिएगा बेटा हम वैल्यूज जब पुट करेंगे तो क्या होगा, v की जगह पे हम क्या पुट करेंगे बेटा, 340 मीटर पर सेकंड। 340 मीटर पर सेकंड इज इक्वल टू f हमने क्योंकि बेटा फाइंड करना है, लैम्डा हमारे पास है 0.5 मीटर। तो ले बेटा अब हम लोग इसको आगे सॉल्व करने जाएंगे। तो क्या होगा, f फाइंड करना है बेटा, ये इधर मल्टीप्लाई, इधर आगे क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो ये हो जाएगा 340 मीटर पर सेकंड डिवाइड बाय 0.5 मीटर इज इक्वल टू फ्रीक्वेंसी। तो अब बेटा हमारे पास इसको डिवाइड करने से क्या आंसर आया, अभी चेक कर लेते हैं बेटा। 340 डिवाइड बाय हमारे पास क्या हो जाएगा 0.5, तो आंसर आया बेटा 680। तो हमारे पास ये आंसर जो है वो क्या आया बेटा, 680। अब बेटा पर सेकंड है, तो सब बच्चे याद रखें हमने क्या कहा था, पर सेकंड किसके बराबर होता है बेटा, हर्ट्ज के बराबर होता है। तो ले अब आपको याद हो गया होगा बेटा, हम लिख सकते हैं 680 हर्ट्ज। तो बेटा रिजल्ट क्या आया हमारे पास, यहाँ पे हम रिजल्ट जो है बेटा वो लिख लेते हैं। रिजल्ट हमने दो चीजें फाइंड की, एक हमने बेटा क्या फाइंड किया, बल्कि सॉरी यहाँ हमने फ्रीक्वेंसी ही फाइंड की है 680 हर्ट्ज। ले बेटा ये हमारा इसका आंसर आया। तो उम्मीद है बेटा ये न्यूमेरिकल बड़े आसान थे, आपको साथ साथ समझ आ भी रही होगी। और बेटा दूसरी बात, हमारे चैनल को अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेटा बेल आइकन को जरूर प्रेस करके रखा करें, ताकि आने वाले जितने भी लेक्चर हो, जैसे हमारे ये फिजिक्स के हैं, मैथ के हैं, वो आपको साथ साथ उसकी अपडेट मिलती रहे। और दूसरी बात बेटा अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर किया करें, ठीक है बेटा। तो मैं व्हाइट बोर्ड कुछ देर के लिए छोड़ता हूं ताकि बेटा आप इसको सॉल्व भी कर लें, स्क्रीनशॉट भी ले लिया करें, ताकि बाद में आपको सोल्यूशन करने में आसानी हो। हेलो डियर स्टूडेंट, देखिएगा हम आज 13.4 और 13.5 अभी न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं बेटा। अब देखिएगा बेटा स्टेटमेंट आपके सामने लिखी हुई है, क्या लिखा हुआ है, कहता है कि एक वेव जो है वो ट्रेवल कर रही है बेटा किसके साथ, किस स्पीड से जी, स्पीड ऑफ 500 मीटर पर सेकंड। यानी इसका मतलब है v हमारे पास कितना है, 500 मीटर पर सेकंड। और कहता है उसकी जो वेव लेंथ है वो 2 मीटर है। अब बेटा देखें लेंथ जो है वो ऑलरेडी मैंने आपको बताया था मीटर में होती है, तो वेव लेंथ को भी मीटर में होना चाहिए, तो ये भी ऑलरेडी मीटर में है। कैलकुलेट द टाइम पीरियड, बेटा आपने टाइम पीरियड इसका फाइंड करना है। अब बेटा देखिएगा सबसे पहले तो हम इसका गिवन डेटा लिखेंगे कि हमारे पास गिवन डेटा में क्या मौजूद है। तो बेटा गिवन डेटा में क्या मौजूद है भाई, हमारे पास सबसे पहले स्पीड दी हुई है बेटा, वो कितनी है 500 मीटर पर सेकंड, और फिर वेवलेंथ दी हुई है यानी कि हमें लैम्डा दिया हुआ है, और वो हमारे पास है 2 मीटर। अब बेटा कैलकुलेट क्या करना है, टाइम पीरियड, यानी कि हमने फाइंड करना है इसमें टाइम पीरियड को। तो अब बेटा यहाँ पर हम लोग लिख लेंगे कि हम जो इसमें फाइंड करने जा रहे हैं वो क्या है, टाइम पीरियड यानी कैपिटल टी। अब बेटा आप याद करें, अगर आपने पीछे न्यूमेरिकल इसके किए हैं तो मैंने आपको बताया कि जब हमने टाइम पीरियड कैलकुलेट करना है तो टाइम पीरियड का फार्मूला क्या है। अगर आप गौर से उसका फार्मूला देखें तो आपको बेटा कुछ याद आएगा। टाइम पीरियड का फार्मूला क्या है, 1/f। अब हमारे पास फ्रीक्वेंसी नहीं है, मैंने आपको पहले बताया था बेटा फ्रीक्वेंसी का फार्मूला क्या होगा, जब हमें वेलोसिटी भी दी होगी और वेवलेंथ भी दी होगी तो क्या होगा, v इज इक्वल टू एफ लैम्डा। तो पहले तो बेटा हमने फ्रीक्वेंसी फाइंड करनी है, तो अब फ्रीक्वेंसी फाइंड करने के लिए नाउ
सबसे पहले हमें v इज इक्वल टू एफ लैम्डा वाला फार्मूला यूज करना पड़ेगा बेटा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे पुटिंग द वैल्यूज। तो अब बेटा हम यहाँ पे वैल्यूज को पुट करेंगे। अब देखिएगा वैल्यूज पुट करने के लिए हमारे पास क्या क्या दिया हुआ है। v बेटा हमें दिया हुआ है जो कि हमारे पास है 500 मीटर पर सेकेंड। हमें f नहीं दिया हुआ, उसको हमने फाइंड करना है। और लैम्डा हमें बेटा कितना दिया हुआ है, 2 मीटर दिया हुआ है। तो अब बेटा हमने क्या करना है, इसके अंदर इसको सॉल्व करना है। तो अब देखिएगा ये हमारे पास क्या है, 2 मीटर, इधर बेटा क्या हो रहा है मल्टीप्लाई, इधर आगे क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा, क्योंकि हमने फ्रीक्वेंसी को फाइंड करना है। तो बेटा ये हो जाएगा 500 मीटर पर सेकेंड डिवाइड बाय 2 मीटर इज इक्वल टू फ्रीक्वेंसी। तो बेटा फ्रीक्वेंसी अब देखिएगा क्या होगा, अगर हम इसे कैंसिल करेंगे तो हमारे पास ये हो जाएगा 250 मीटर, मीटर से गया पर सेकंड। आपको फिर बेटा एमसीक्यूज के तौर पे भी याद होना चाहिए कि हमारे पास जो है वो पर सेकंड किसके बराबर है, या हर्ट्ज किसके बराबर है, एक ही बात होगी। तो बेटा वो हमारे पास पर सेकंड के बराबर है। तो अब हम यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे कि फ्रीक्वेंसी का बेटा हमारे पास आंसर क्या आएगा, 250 हर्ट्ज। ले बेटा एक तो हमारे पास फ्रीक्वेंसी का आंसर आ गया। अब बेटा हमने इसमें क्या करना है, हमने अब टाइम पीरियड फाइंड करना है। तो टाइम पीरियड का हमारे पास जो फार्मूला था वो था 1/f। अब बेटा इसमें भी हम यहाँ पे क्या करेंगे जी, वैल्यू पुट कर देंगे। तो लिखेंगे बेटा पुटिंग द वैल्यूज। तो बेटा इसमें जब वैल्यूज पुट करेंगे तो क्या होगा, अब आप गौर से देखिएगा, कैपिटल T इज इक्वल टू 1/f। f की जगह पे हम क्या लिखेंगे 250 और बेटा नीचे पर सेकंड। तो अब बेटा हम इसको क्या करेंगे जी, डिवाइड करेंगे और देखेंगे कि हमारा इसका आंसर क्या आता है। तो अब बेटा देखिएगा 1 डिवाइड बाय 250, तो आंसर आ रहा है बेटा 0. तो बेटा टाइम पीरियड का हमारे पास यहाँ पे आंसर क्या आ रहा है, 0.004 पर सेकंड डिवाइड में है। जब बेटा ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। तो हमारे पास ये आंसर आ गया। तो अब बेटा देखिए हमने टाइम पीरियड ही तो इसका फाइंड करना था, तो लास्ट पे हमने क्या लिखना है, इसका रिजल्ट लिखना है। तो बेटा इसका रिजल्ट क्या आएगा, हम यहाँ पे इसका रिजल्ट मेंशन कर लेते हैं। हमारा जो इसका रिजल्ट आया वो हमारे पास क्या है, टाइम पीरियड, जो कि हमारे पास है 0.004 सेकंड। ले बेटा पहला इसका तो ये क्वेश्चन 13.4 जो है वो हमारा सॉल्व हो गया। अब बेटा 13.4 की स्टेटमेंट पे आइएगा, देखिएगा स्टेटमेंट थोड़ी सी लेंथी है लेकिन क्वेश्चन आसान है। अब बेटा देखिए क्या लिखा हुआ है, एक रिसर्च बोट है जो सेंड की गई है, उससे हमने क्या सेंड किया बेटा, एक साउंड सेंड की, और वेव स्ट्रेट टू द सी बेड एंड रिसीव्स द इको 2 सेकंड लेटर। कहता है बेटा जब हमने एक वेव जो है, साउंड वेव जो है वो हमने सी बेड के अंदर जो है यानी समंदर के अंदर हमने उसको भेजा, और उसकी जो इको रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड जो है वो हमें कितने सेकंड के बाद सुनाई दी गई बेटा, 2 सेकंड के बाद हमें सुनाई दी गई। कहते हैं स्पीड ऑफ साउंड इन सी वाटर इज 1600 मीटर पर सेकंड। तो बेटा हमारे पास जो स्पीड है v जो है वो 1600 मीटर पर सेकंड है। तो बेटा वो कह रहा है कि फाइंड द डेप्थ ऑफ द सी एट दिस पॉइंट। बेटा वो कह रहा है कि आपने डेप्थ फाइंड करनी है यहां पर। तो अब बेटा देखिएगा इसके लिए हम लोग जो सिंपल हमारे पास जो फार्मूला होगा हम उसे, या आपने पहले भी पढ़ा हुआ है, S इज इक्वल टू VT। तो यहाँ पे भी हम वो पहले सबसे पहले यूज करेंगे। तो सबसे पहले बेटा हम लिखते हैं गिवन डेटा। तो क्या बेटा हमें गिवन डेटा में उसने दिया हुआ है, सबसे पहले देखिएगा उसने हमें जो दिया हुआ है, सबसे पहले टाइम वो हमारे पास कितना है बेटा 2 सेकेंड, और साथ ही कह रहे हैं स्पीड ऑफ साउंड जो है वो हमारे पास कितनी है 1600 मीटर पर सेकेंड। और हमने फाइंड क्या करनी है बेटा, यहाँ पे हमने फाइंड जो है वो डेप्थ करनी है। ठीक है, तो उसके लिए हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि जो हमने डेटा फाइंड करना है बेटा, हमने डेप्थ फाइंड करनी है। तो डेप्थ जो है उसके लिए हम लोग सिंबल क्या यूज करेंगे, यहाँ पर डी का यूज करेंगे। अब फार्मूला बेटा हमारे पास क्या है, अब फार्मूला आपने याद रखना है कि हमारे पास जो फार्मूला है वो होगा यहाँ पर डी, एस इज इक्वल टू वी टी पड़ा हुआ है बेटा, तो डी इज इक्वल टू वी टी के बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पर हम पुट करेंगे वैल्यू को, तो बेटा यहाँ पे लिखेंगे पुटिंग द वैल्यूज, पुटिंग द वैल्यूज। अब बेटा देखिए वैल्यू पुट करेंगे तो क्या होगा, हमारे पास डी हमने फाइंड करना है, और वी हमारे पास कितना है, हमारे पास वी कितना है 1600 मीटर पर सेकंड है, और बेटा टी हमारे पास कितना है वो है 2 सेकंड। देखिए बेटा सेकंड रेसिप्रोकल और ये आपस में क्या हो जाएंगे हमारे पास कैंसल। तो 16 को 2 से मल्टीप्लाई करें तो आंसर क्या आएगा बेटा हमारे पास 3200 मीटर। तो ये हमारे पास डेप्थ है, लेकिन क्या बेटा ये एग्जैक्ट हमारे पास डेप्थ है, ये बेटा एग्जैक्ट डेप्थ नहीं है। सर क्यों नहीं है, क्योंकि बेटा अगर आप गौर से देखिए तो इको रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वो कब होती है, जब हम आवाज, जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पे आप आवाज निकालते हैं, आवाज जाती है
किसी जगह से रिफ्लेक्शन होने के बाद आपके कानों में सुनाई दी जाती है। तो ये बेटा आने और जाने में आपको जो टाइम बता रही है वो है। डेप्थ का मतलब है कि आपने समंदर के अंदर से डेप्थ निकालनी है कि गहराई कितनी है उसमें साउंड जो है जिसमें जा रही है, तो वो निकालने के लिए इसका मतलब है आने और जाने में तो टोटल डिस्टेंस आ रहा है। इसका मतलब है ये जो 3200 मीटर है ये हमारे पास टोटल डिस्टेंस है, ये हमारे पास क्या है, टोटल डिस्टेंस है। तो हम यहाँ पे बेटा स्टेटमेंट लिखेंगे जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो देखिएगा हम क्या लिखने लगे। यहाँ पे हम लिखते हैं सिंस, अब बेटा सिंस में हम लोग क्या लिखेंगे, सिंस साउंड वेव्स travels to the seabed and back, so the depth is the half of total distance। अब बेटा ये जो हमारे पास आया है ये हमारे पास टोटल डिस्टेंस आया है 3200 मीटर, तो हमने बताया कि जो डेप्थ होगी वो हाफ ऑफ द टोटल डिस्टेंस होगा। तो सो बेटा हमें यहां पर क्या करना पड़ेगा, डेप्थ फाइंड करने के लिए हमने ये जो वैल्यू दी है 3200 मीटर, इसको किस पे डिवाइड करना पड़ेगा, 2 पे डिवाइड करना पड़ेगा। अब बेटा हमारे पास आंसर क्या आएगा, अगर देखा जाए तो डी जो है वो हमारे पास 1600 मीटर आएगा। तो बेटा चेक कर लेते हैं कि बुक पे हमारे पास यही आंसर है इसका। तो बेटा 1600 मीटर ही डेप्थ जो है वो इसका आंसर है। अब देखिएगा बेटा हम इसका रिजल्ट यहाँ पे मेंशन करते हैं कि रिजल्ट क्या है। इसका रिजल्ट होगा डेप्थ जो है वो हमारे पास क्या होगी, डेप्थ जो डी है बेटा हमारे पास वो होगी 1600 मीटर। अब बेटा उम्मीद है कि आपको ये पॉइंट समझ आया होगा, ये हमने इसको क्यों इस पे 2 पे डिवाइड किया है, क्योंकि बेटा हमने डेप्थ सिर्फ फाइंड करनी है। डेप्थ जो है वो हाफ ऑफ द टोटल डिस्टेंस होता है, क्योंकि हमने समंदर के अंदर क्या करनी है बेटा, डेप्थ फाइंड करनी है। तो इसलिए आपने ये चीज लाजमी याद रखनी है, कहीं बच्चे ये बात स्किप कर जाते हैं। आप एक बेटा और काम भी कर सकते हैं कि आप यहीं पे ये डिवाइड बाय 2 भी कर सकते हैं। अगर यहाँ पे आपने डिवाइड बाय 2 लिखना है तो आपने साथ ये रीजन लिख देनी है उसके नीचे कि ये रीजन है जिसकी वजह से हम जो है इसको 2 पे डिवाइड कर रहे हैं। या 2 पहले यहाँ लिख लें उसके बाद इधर जाके डिवाइड कर लें, या आप आंसर पे कर लें, प्रॉब्लम कहीं भी नहीं होगी बेटा, आप जिस तरीके से इसको मर्जी सॉल्व कर लें। ये बेटा 13.6 लास्ट न्यूमेरिकल हमारा चैप्टर नंबर 13 का है। देखिएगा बेटा क्या लिखा हुआ है, कहता है एक पर्सन जो है वो क्या कर रहा है बेटा, क्लैप कर रहा है हिज हैंड्स नियर अ माउंटेन एंड हियर द इको। कहता है बेटा एक जो शख्स है वो पहाड़ी के करीब खड़े होकर अपने हाथों को जो है वो क्लैप कर रहे हैं, तो उसको इको सुनाई दी जाती है कब, आफ्टर 6 सेकंड। तो बेटा कितना टाइम ड्यूरेशन के बाद, 6 सेकंड के बाद। इसका मतलब टाइम जो है वो हमारे पास क्या हो गया, 6 सेकंड हो गया। कहते हैं इफ द स्पीड ऑफ साउंड इज 343 मीटर पर सेकंड, तो कहता है बेटा स्पीड ऑफ साउंड क्या होती है बेटा, स्पीड ऑफ साउंड v होता है। वेरी गुड। अब कह रहा है कि व्हाट इज द डिस्टेंस ऑफ द, किसका डिस्टेंस, डिस्टेंस ऑफ द माउंटेन फ्रॉम द पर्सन। कहता है बेटा उस पर्सन से माउंटेन तक का डिस्टेंस कितना है, आपने वो निकाला। अब इको फिर बेटा वही बात आ गई कि हमारे पास जाके आवाज रिफ्लेक्ट होने के बाद हमें जो सुनाई दी जाएगी वो तो हमारे पास टोटल डिस्टेंस हो जाएगा, जबकि हमने माउंटेन का डिस्टेंस पर्सन से निकालना है सिर्फ वन साइड का। तो बेटा ये आपने याद रखना है, फिर वही जो हमने अभी प्रीवियस न्यूमेरिकल के सेम एज इट इज। तो अब बेटा सबसे पहले गिवन डेटा हमने इसमें देखना है बेटा क्या दिया हुआ है हमें। गिवन डेटा में उसने हमें सबसे पहले क्या दिया हुआ है, गिवन डेटा में उसने हमें सबसे पहले बेटा टाइम दिया है जो कि हमारे पास है 6 सेकंड, और साथ क्या रहा है कि स्पीड ऑफ साउंड जो है वो हमारे पास है 343 मीटर पर सेकंड। तो अब हमने बेटा इसको भी लिख लिया है। कह रहा है व्हाट इज द डिस्टेंस, जो हमने फाइंड करना है वो हमने डिस्टेंस को फाइंड करना है, और वो डिस्टेंस भी हमने बेटा एक साइड का फाइंड करना है। तो हम यहाँ पे लिख लेंगे जो हम फाइंड करने जा रहे हैं वो क्या है, हमारा डिस्टेंस है। अब बेटा फार्मूला क्या है, आपने पहले से एज इट इज पढ़ा हुआ है। फार्मूला हमने पीछे न्यूमेरिकल में पढ़ा है, वो क्या है, S इज इक्वल टू वी टी या D इज इक्वल टू वी टी। तो बेटा यही तो हमारा फार्मूला है, इसी के अंदर हमने क्या करना है, वैल्यू को पुट कर लेना है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे पुटिंग द वैल्यूज। तो बेटा वैल्यूज पुट करने जा रहे हैं जब हम, क्या होगा हमारे पास, D की जगह पे कुछ भी नहीं, V की जगह पे हमारे पास क्या है 343 मीटर पर सेकेंड, और बेटा हमारे पास T कितना है, वो हमारे पास है 6 सेकंड। तो बेटा इनवर्स और ये जो पावर है आपस में कैंसिल, ये तो हमारे पास कैंसिल हो जाएगा। अब हमारे पास क्या बचेगा यहाँ पे, अब बेटा हमने क्या करना है, D इज इक्वल टू 343 जो है उसको हमने 6 से मल्टीप्लाई कर देना है। तो बेटा करें क्या आंसर आता है हमारे पास
343 मल्टीप्लाई बाय 6, आंसर आया हमारे पास 2058। तो बेटा 2058 मीटर जो है ये हमारे पास डेप्थ टोटल डिस्टेंस आया। अभी हमारा ये एग्जैक्ट आंसर नहीं है, तो क्या होगा एग्जैक्ट आंसर? सेम एज इट इज बेटा, हमने वही लाइन लिखनी है इसके अंदर, सिंस द साउंड्स ट्रेवल फ्रॉम, कहां से बेटा? पर्सन्स टू माउंटेन एंड बैक, so the distance between person and mountain is half of the total distance। तो बेटा वो कह रहा है कि ये हाफ ऑफ द टोटल डिस्टेंस होगा। फिर वही बात आ गई ना, अब हम इसे क्या करेंगे? सेम एज इट इज बेटा वही कि हमारा जो ये आंसर आया है इसको, ये तो टोटल आंसर है, हमने इसको किस पे डिवाइड करना है? 2 पे डिवाइड करना है। तो अब बेटा जब हम इसको 2 पे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा? 1029। तो अब बेटा हमारे पास जो डेप्थ आ गई है 1029 मीटर आ गई है। तो क्या हमारे पास यही आंसर है? बेटा अभी बुक से हम इसका देख लेते हैं आंसर। तो बेटा 1029 मीटर, तो हमारे पास इसका रिजल्ट क्या होगा? रिजल्ट भी बेटा हमारे पास यही है कि जो हमने फाइंड करना था डिस्टेंस वो हमारे पास आ गया 1029 मीटर। ले बेटा हमारा इस न्यूमेरिकल का जो है वो आंसर, इस चैप्टर का जो लास्ट न्यूमेरिकल था उसको भी हमने सॉल्व कर लिया। सबसे बेटा इंपॉर्टेंट चीज कि आप इनको देखें, इनके नोट्स जरूर बनाएं साथ साथ, और उसके बाद बेटा जो इसका प्रीवियस चैप्टर होगा इंशाल्लाह उसका लिंक भी जो है डिस्क्रिप्शन में आपको साथ दे दूंगा। अगर आपको किसी को नहीं मिलता तो वहां से आप उसकी वीडियो को, न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर सकते हैं। और दूसरी बात बेटा, आपने ये लेक्चर खुद भी सुनना है, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करना है। और बेटा अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो उसको सब्सक्राइब भी जरूर करें और बेल आइकन को साथ जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले लेक्चर्स का नोटिफिकेशन आपको साथ साथ मिले।